हे गाइस, विंटर्स आ रहे हैं और उसके साथ में बहुत सारा खांसी जुकाम भी आता है। वो गोल्डन मिल्क इसमें लिखा हुआ है, लाटे नाम है इसका। तो इसको ट्राई कर सकते हैं कि जो हमारी ग्रैंड मदर होती हैं, दादी लोग होती हैं, उनके टाइम की ये जो है एक चीज़, इसको हम नुस्खा बोल सकते हैं। तो उनके टाइम था, आजकल के ज़माने में यार कौन बनाता है। तो इन लोगों ने बना के दिया है, आप इसको ट्राई करो, मतलब पियो तो आप सही हो जाओगे। और यार इसमें ऐसा लिखा था, मैंने ट्राई किया खुद से और मैं मतलब इसको मैंने 2 दिन पिया और मैं एकदम सही हो गई, जबकि मैं पहले से 1 हफ्ते से दवा खा रही थी। तो अगर आपको इसको परचेज़ करना है यार, तो आपको लिंक मिल जाएगी। मैंने इसको सिर्फ 100 रुपये में परचेज़ किया था, बट इस टाइम क्योंकि 130 का चल रहा है, तो लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको जाके खरीद सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक से सब्सक्राइब। ओके, बाय बाय।